हाय गाइस, वेलकम बैक टू अनदर एपिसोड ऑफ गणेश टॉक वर्ल्ड। तो गाइस आई एम सॉरी, थोड़ा लेट हो गया। कल मैंने एक पोस्ट डाली थी रॉटवाइलर पपी की 10,000 रुपीज़ में मेल। उसमें आप लोगों ने बहुत प्यार दिखाया। तो गाइस बात कर लेते हैं इस पपी की। ये अवेलेबल है उत्तराखंड में। मेरे उत्तराखंड वाले भाइयों, इतने दिनों से आप लोग बोल रहे थे उत्तराखंड की वीडियो लाइए, लीजिए आ गई। ये पपी अवेलेबल है उत्तराखंड में। सिटी है रुद्रपुर। इसके मदर फादर की मैं आपको वीडियो दिखाऊंगा। क्या क्वालिटी है यार, दोनों का पंच फेस एकदम, दोनों का अंदर फेस है। बहुत ही मुझे बहुत अच्छे लगे पेरेंट्स इस क्वालिटी में। इनके पपी की प्राइस 10,000 रुपीज़ मेल मेरे हिसाब से बहुत सही है। बाद बाकी आप ट्राई कर लीजिए, हो सकता है और निगोशिएशन हो जाए। तो गाइज़ आपका ज़्यादा टाइम नहीं वेस्ट करते हैं, आप लोग चलिए वीडियो देख लीजिए। गाइस आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई हो। अगर पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक करना ना भूलिएगा। अगर ऐसे ही और वीडियोस देखना चाहते हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा और बेल आइकन को दबा के रखिए ताकि आपको मेरी वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। अगर आप इस पपी को लेने में इंटरेस्टेड हैं तो इस पपी के जो असली ओनर हैं उनका नंबर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है वीडियो के, आप उनसे डायरेक्टली बात कर सकते हैं। अगर आपको वहाँ पर नंबर ना मिले, इसका मतलब आप वीडियो देखने में लेट हो गए और ये पपी सेल हो चुका है और उन्होंने अपना नंबर हटवा दिया है। अगर आपके पास भी ऐसे ही कोई पपीज़ हैं जिनको आप गणेश डॉग वर्ल्ड के थ्रू सेल करना चाहते हैं, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट ऐड डालता हूँ मैं, एक भी पैसा नहीं है, कोई हिडन चार्जेस नहीं है, कोई टर्म्स एंड कंडीशन नहीं है, तो आप मेरे व्हाट्सएप नंबर पर भेज सकते हैं। मेरा व्हाट्सएप नंबर है 9140933298। ये भी मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगा। तो गाइज़ इसी के साथ ये एपिसोड ख़त्म करते हैं। देखते रहिए आपको अपना फेवरेट चैनल गणेश टॉक वर्ल्ड।